अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल हाउ टू IT टेक टू PK। आज हम वीडियो में जिसका रिव्यू करने जा रहे हैं वो है वॉशिंग मशीन प्लास्टिक में जो बनी हुई है, और ये इसका नाम है NS वॉशिंग ड्रायर मशीन एंड रूम कूलर। वॉशिंग ड्रायर मशीन एंड रूम कूलर। और ये खोलते हैं इसको, सुपर वाइट कलर है, प्लास्टिक में बनी हुई है। ये अभी न्यू कंपनी आई है कोई NS के नाम से, एक्स्ट्रा ब्राइटनेस। ये इस तरह के दो बटन लगे हुए हैं, और ये 1 वे भी है, 2 वे भी है, और ये ऐसे यहाँ से आके पकड़ के खुल गया है। ये एक टोकरी है इसके साथ, और इसकी कीमत जो है वो भी आपको बता देंगे अगर आप पूछेंगे तो। ये स्टिकर है साथ एक NS के नाम से, और ये एक प्यारा सा उन्होंने इसका पम्फलेट डिज़ाइन किया हुआ है। और जो इसका है GT रोड गुजरांवाला में ये बनी है, इंडस्ट्रियल एरिया है ये सारा जहाँ से ये बन के आई है। और जो इसका रजिस्ट्रेशन नंबर है ये वाला है। और जो अंदर में जो इसका मटेरियल है, जो मैं अब देख रहा हूँ, इसमें अच्छा मटेरियल लगा हुआ है, इतना ज़्यादा हल्का भी नहीं है। और इसकी कीमत जो है 7,000 है। 7,000 में आपको ये मिल जाएगी आपके अपनी सिटीज़ में, अगर ये आपको ब्रांड अवेलेबल हुआ इस नाम से। और ये दूर से ऐसे आपको फील हो रही है, इस तरह की इसकी लुक है। 7,000 इसकी कीमत है। अगर आप इसमें अब कपड़े धो के ट्राई करेंगे तो फिर ही उसका कपड़ों का रिजल्ट पता चलेगा। ये थी मालूमात, ये थी वीडियो। और ये थी प्रोडक्ट वॉशिंग मशीन। अल्लाह हाफिज़।